हाय फ्रेंड, मैं न्यूरोथेरेपिस्ट अशोक निराला। मैं आप लोगों के सामने ऐसी टिप्स लाया हूँ कि आप झूम उठेंगे। सालों साल से परेशान हैं तो आप खुशियाँ मनाने लगेंगे। आप लोगों के मन में लड्डू फूटने लगेंगे सुनते ही, क्योंकि मुझे पता है आप लोग इतने सालों से परेशान हैं। डॉक्टर का इलाज लाइलाज है, कुछ होता नहीं है, आप ठीक होते नहीं हैं और बहुत ही परेशान हो जाते हैं। तो मैं एक यूनानी इलाज लेके आया हूँ आप लोग के सामने। नज़ला, खांसी, 12 महीना अगर नज़ला आपको है वो भी ठीक हो जाएगा। खांसी है, पुरानी खांसी है 10 साल, तो भी ठीक हो जाएगा। नाक से पानी हमेशा आता है, जिसे एलर्जी भी बोलते हैं लोग, और गांव में उसे इस्नोफिलिया बोलते हैं। तो इसके लिए आप घबराइए मत, आप बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। बस आपको करना क्या है, 100 ग्राम उन्नाव लेना है, 100 ग्राम अलसी, 100 ग्राम सपिस्तान। इनका गुठलियाँ निकाल के इसे पाउडर कर लीजिए और 30 ग्राम पीपल ले लीजिए जो मसालों में आता है, और सबका पाउडर बना लीजिए। और सुबह शाम 1-1 टीस्पून आप लीजिए। देखेंगे थोड़े दिन में आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, आप एकदम ठीक हो जाएंगे, पूरी तरह से स्वस्थ हो जाएंगे। कितना भी पुराना रहने दीजिए मगर आप ठीक हो जाएंगे, क्योंकि यूनानी एक ऐसी इलाज है कि इसके आगे सारे इलाज घुटने टेक देते हैं। पर एक बार आप अवश्य कीजिए, फिर देखिए कमाल। मेरा कॉन्टैक्ट नंबर है 9323481762। थैंक्स।